الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی مالک اللہ ذکر قبول فرما آمین تو اونچی آواز نال آکھو سارے مالک اللہ یہ ذکر اپنے عظیم دربار وچ قبول فرما ਮਨਿਆਨ ਦਾ ਖਰਚ ਅਖਰਾਜਾਤ ਲੰਗਰ ਨਿਆਜ਼ ਇਹਤਮਾਮ ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਜੋ ਬਿਮਾਰ ਹਨ ਸ਼ਿਫਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਜੋ ਮਕਰੂਜ਼ ਹਨ ਕਰਜ਼ੇ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਜੋ ਬੇ ਔਲਾਦ ਹਨ ਮਾਤਮੀ ਬੇਟੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਇਸਤਦਾ ਹੈ ਇਲਤਜਾ ਹੈ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਵਾਬ ਲੰਗਰ ਨਿਆਜ਼ ਦਾ ਸਵਾਬ ਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਮਿਨ ਜੁਮਲਾ ਜਿਤਨੇ ਮਰਹੂਮੀਨ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਰਹਿਲਤ ਫਰਮਾ ਗਏ ਇਸ ਦਾ ਸਵਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮਾ ਅਮਾਲ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਫਰਮਾ ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਲ ਜਾਨ ਰਿਜ਼ਕ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਖੈਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਜਿਤਨੇ ਜ਼ਨੋ ਮਰਦ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋ ਤਮਾਮ ਦਾ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਹਰ ਕਦਮ ਦੇ ਬਦਲੇ ਅਜਰੇ ਅਜ਼ੀਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਪਹਿਲੀ ਔਰ ਆਖਰੀ ਦੁਆ ਵਾਰਿਸ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੁਜਤੁਲ ਕਾਇਮ ਵਲੀਉਲ ਅਸਰ ਬਕੀਅਤੁੱਲਾ ਹਿਜਾਬੁੱਲਾ ਯੂਸੁਫ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਜ਼ਹੂਰ ਵਿੱਚ ਤਾਜੀਲ ਫਰਮਾ ਵਤਨ ਵਾਲੇ ਦੁਆਵਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸਤਜਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਵਸੀਲਾ ਹੈ ਸਲਵਾਤ ਦਾ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਅਲਾਹੁਮਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਡੇਰ ਸਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਖਾਲਿਕ ਲਮ ਯਜ਼ਲ ਦਾ ਨਾਮ ਬੁਲੰਦ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਹਸਤੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜਾ 14 ਦਾ ਵੀ ਖਾਲਿਕ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਨਾਮ ਚਾਹੋ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਲੀ ਇਮਾਮੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੁਸ਼ਮਨ ਤੇ ਲਾਨਤ ਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲੰਤਰ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੌਕਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰੀਏ ਵਤਨ ਘਰ ਬਾਣੀ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਹੁਕਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਾਜਿਬ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਬ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋ ਗਈ ਅਗਰ ਜਨਾਬ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਕੁਛ ਕਬੂਲ ਕਰਨ ਤਾਂ ਕੁਝ ਜਨਾਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ 4-17 ਤੋਂ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾਂ ਦਯਾਰੇ ਗੈਰ ਮੇ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਚੈਨ ਬੋਲੇਗਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਖੜਾ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾਂ ਦਯਾਰੇ ਗੈਰ ਮੇ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਚੈਨ ਬੋਲੇਗਾ ਬਦਨ ਬਗੈਰ ਸ਼ਾਹ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਬੋਲੇਗਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਲਾਮ ਹੈ ਭਾਈ ਹੈਦਰੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਨਿਆਜ਼ਮੰਦ ਦਯਾਰੇ ਗੈਰ ਮੇ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਚੈਨ ਬੋਲੇਗਾ ਬਦਨ ਬਗੈਰ ਸ਼ਾਹ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਬੋਲੇਗਾ ਅਗਵਾ ਦੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਕੀ ਚੁੱਪ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਹੈਦਰ ਉਸੇ ਖਬਰ ਹੈ ਕਿ ਸਿਨਾ ਪੇ ਹੁਸੈਨ ਬੋਲੇਗਾ ਸਲਵਾਤ ਦੀ ਤਕਲੀਫ ਕਰੋ ਮੁਹੰਮਦ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਗਿਆ ਜੋ ਬਾਣੀ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹੁਕਮ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹ ਦੇਵਾ ਭਾਈ ਦਯਾਰੇ ਗੈਰ ਮੇ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਚੈਨ ਬੋਲੇਗਾ ਬਦਨ ਬਗੈਰ ਸ਼ਾਹ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਆਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਤਾਹਿਰ ਅੱਬਾਸ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹਨ ਚਲੋ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ
सारे का इरादा हो तो फिर पढ़ मारू भाई भाई अजमत हुसैन दे भाई मैं पियादा दया रे गैर में जहरा का चैन बोलेगा बदन बगैर शाह मशरे कैन बोलेगा कसम खुदा की चुप है इसलिए हैदर उसे खबर है कि सिना पे हुसैन बोलेगा या औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान लईन रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कुरान दे इब्तिदा ते उची सलावात अल्लाहम्दो बिस्मिल्लाह لله رب العالمين والعاقبة للمتقين نعرہ حیدری وطن والے تبھی تو گھبراتے نہیں گیا بھائی السلام مولا اشرف الانبیاء والمرسلین چھلک دیا صلوات وطن والے الحمدللہ صلوات سارے کو آندی ہے سارے اونچی آواز نال تلاوت جو فرماؤ بھائی صلی اللہ والصلاة والسلام على صاحب الدعوة النبوية ودولت الحیدریہ والعصمت الفاطمیہ والعلم الحسنیہ والشجاعت الحسینیہ بیٹھے وطن والے والصبر السجادية والمعاشر الباكرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية کیا بات ہے یا علی والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية توجہ نیاز مولا ول غیبت الالہیت القائم بامر اللہ بغیر جسم کے سب کے بیان سنتا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے خطبے دے بعد عادت نہیں قبلہ جی عبادتن چار سترہ مولا امیر کائنات دیاں حسنائن دے بابے دی عزت دیاں پڑھنا چاہنا سر چامنا وطن آلے تگل کیڑی پیادا بغیر جسم کے سب کے بیان سنتا ہے وہ اپنے نور سے اپنا قرآن بولو وہ اپنے نور سے اپنا قرآن سنتا ہے اگواد علی بغیر موزن کو اجر کیسے ملے علی کے کان سے اللہ اذان سنتا میرے بعد ملک دے دو نمبر ذاکر کہن تعرف دو محتاج نے ایک سید زادہ ایک میرا ودہ بھیرا ایک قصیدہ میں پڑھدا اپنی مرضی نال تے تھوڑی جی بزرگ دی خوشبو کیونکہ اج بھٹی سارے کٹھے رل گئے ہیں تے بات خیر ہوے ہے سے زندگی دراز خیر ہوے مالک تواری زندگی دراز فرماوے قصیدہ بادشاہ علی دی عزت دا وطن والے تساں قدیم عزت دار بیٹھے ہو میں تا صرف سبق سناون دی خاطر حاضر ہویا ذہن چہرے پڑھے لکھے حضرات وہ ہن پچھلے دور لگے گئے ہے سے
उन न्यू जनरेशन ने नवा दौरे पढ़े लिखे बंदे हैं तो चलो मैं चाहना है एक सीधा अपनी मर्जी का उस तो बाद थोड़ी जितनी बुजुर्ग की खुशबू तो थोड़ा जहाँ जिक्र मसाइब तो मैंबर अपने बिरावान के हवाले है ज्यादा भी पढ़िए कसीदा सलवात के बारे तुरा क्या प्रोग्राम है पढ़ते हो चले भाई जान बिल्कुल नवा जहाँ कसीदा जनाब दे कोश गुजार करना चाहना कोशिश करो वतन आले आखिरी सलवात पढ़ो तो इत करके पढ़ो चा भाई मुझे वो अकल का अंधा समझ नहीं आता अकल का अंधा समझ नहीं आता मुझे वो अकल का अंधा समझ नहीं फैसल नहीं मैं खड़ा था मुझे वो अकल का अंधा अखी दा ना समझ नहीं आता मुझे वो अकल का अंधा समझ नहीं आता जिन्हें कुछ समझ आती पी है बात बुलंद करके बोलो हाय दरी समझ नहीं आता फिर अफ्ताब शाह जी किबला शाह साहब बाबा खादिम शाह जी एडा वड्डा सानी पढ़ा वतन आले सारा दिन उठ के दाद दियो दाद दा वजन घट सत्तर दा वजन ज्यादा मुझे वो अकल का अंधा समझ नहीं आता मुझे वो अकल का अंधा समझ नहीं आता मुझे वो अकल का अंधा समझ नहीं आता जिसे गदेर का मौला समझ नहीं क्या बात है मुझे वो अक्ल का अंधा समझ नहीं आता जिसे गदीर का मौला समझ नहीं आता शायरी दे विच किबला एक सिनफ है तजादिया तजादिया तुमराद हिक्की सतर च दिन का जिक्र भी होवे रात का जिक्र भी होवे रोशनी का जिक्र भी होवे अंधेरे का जिक्र भी होवे सर चावना तुहाडे वास्ते इतना तमहीद काफी शेर जनाब दे अजहाना तक पहुंचावना चाहना दात तू सा देर छोड़ी हुण जितना दिल आखे उतना दुआ दिवे नौकर दे हक ते गल केड़ी पिया दा फलक से दुंबे का ना समझ में आता है फलक से दुंबे का ना समझ आता है फलक से दुंब का आना समझ में आता है फलक से दुंब का ना समझ में आता है अली का अर्श पे जाना समझ नहीं आता क्या बात है नारे हैदरी अच्छा सारे का इरादा फिर पढ़ रहे वहां तुम्हारा इरादा है लाले पिछले लाले हैदरी या अली शहंशाह बादशाह अली शेर फिर सुना दे भाई फलक से दुंबे का आना समझ में फलक से दुंबे का आना समझ में का अर्श पे जाना समझ नहीं आता या अली शहंशाह बादशाह अली चलो इधर सुना बोल पाए वतन आले तो कोशिश करना इस तू ज्यादा कीमती शेर जनाब दे हवाले करा अपने शहर की गल करें ना पढ़ता जो अपने शहर खड़ा कायनात की कीमत दे शेर जहन चरे तशरीफ फरमा हो कोई वजात नहीं
कोई तौज़ीह नहीं, कोई तशरीह नहीं, डायरेक्ट जनाब दे हवाले शेयर करना चाहना ते गल केड़ी प्यादा। ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा हाफिज है, ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा हाफिज है, ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा फिज है, ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा हाफिज है। किताब याद है नुकता समझ नहीं आता, क्या बात है वतन वाले, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बिस्मिल्लाह या अली शान शाबाज। अच्छा जाकिर को जाकिर दाद देवे ना, तो मैं तुम्हें तो छोटा भेरा थी, मेरे वे भेरा है, उन्होंने को दाद दीती है, वत मैं इवें समझा जो मैं कामयाब मजलिस पढ़ी खड़ा ना सर इवें ना साई। चलो सारे का इरादा है फिर पढ़ियो फिर सुना दो भाई। ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा है, ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा है, ये मेरे शहर का हाफिज भी कैसा हाफिज है। किताब याद है नुकता समझ नहीं अच्छा बल्ला फिर मुख्तार शाह जी मिंबर ते खाना ए मिंबर ते हाथ रख के पिया दा मेरा इरादा कोई ना अगला शेर पढ़ने दा, लेकिन तुहाड़ी मोहब्बत मजबूर पे करन दी है, दिल चांदा है अगला शेर इस तू कीमती पढ़ाओ सर चावणाओ ते गल केड़ी पिया दा। फुरात में वो उतर कर भी आ गया प्यासा आ, फुरात में वो उतर कर तवज्जो फुरात में वो उतर कर पिया गया प्यासा, फुरात में वो उतर कर पिया गया प्यासा। सखी हुसैन का घोड़ा समझ नहीं आता, क्या बात है सुभान अल्लाह मौला। अच्छा बिस्मिल्लाह सारे इरादे फिर पढ़े वा, मैं नौकर सही सुभान अल्लाह, इसे दिन कबूलियत इसे दिन मजले से फजाइले चांसू आ गए। मालिक इस जिक्र कबूल फरमावे, बानिया उन्दे रिस्क माल जाने इजाफा होवे। शेर फिर सुना दे भाई, फुरात में वो उतर कर भी आ गया प्यासा, फुरात में वो उतर कर भी आ गया प्यासा, फुरात में वो उतर कर भी आ गया प्यासा। सखी हुसैन का घोड़ा समझ नहीं अपने इज्जत अल भेरावान के हवाले। छोटी औलाद जिन्हां दी चार पाँच साल दी धीआं, मैं आप ही चार पाँच साल दी धी रखदा, उन्हां नाल मेरी गल है। मैं आखा सज्जाद दी
भेण बात सुनो जालम दे तोर लाए कहे घोड़िया लाल खड़ भाई मैं नौकरा अल्हम्दुलिल्लाह मैं नौकरा जित भाव बल दिए जाऊ जल्दी हाथ न बदो मैं कर नौकरा अल्लाह गवाह है जनन तू सा हाथ बदे मैं खुदा मुहर्रम दे नहीं याद आवन है मासूम सर कातल दे जो हाथ बद के आ दे जालिम आई को न मारी को अकबर दी मौत खा गई हाय बहन भिराव दे कंडे कढ़या आखे अवीर पैर सिद्ध कर मैं तेरे कंडे कढ़ गिन सजा दीवाल आवे मसूम हाथ ते दिन बदे हो कंडे की वे कर दे आदिया सजा जो तू कंडिया ते टुर दे मैं बेड़ा मेरे घर बर्दाश्त नहीं होता आदिया पैर सीधे कर मैं मुंह नाल तेरे पैरां दे कंडे कटाओ अल्लाह गवाहे फिराओ के दुखां दी भईवाल भेण दा मसाय पड़दा ताई तपिया दा सजा भेड़ मासूमा को ते कोई यो जय मात आए ओ कह जालम दे तोर लाए कह घोड़िया नाल हाय हाय जिन भी छोटी औलाद में पहले आके भाई मैं नौकरा सजात दी भेण मासूमा को ते कोई यो जई मात आए ओ कै जालम दे दर लाए वो कै घोड़िया नाल रोने ते मैं नौकरा धियां दे परते हों ने मैं नौकरा ओ कह जालम दे दर लाए कह घोड़िया नाल रोने ते नियाज मौला मेरे पास देखे रे ये सारी जिंदगी है वो शिमर तो दर्द जाए झिड़का नाल जाए ओ सजादा दे मैं को नहीं भूलना जीव शाम दे वेच मैं नौकरा मैं नौकरा ताई तपिया दा सजाद दी भेण मासूमा को ते कोई ये जई मात आए ओ कह जालम दे दर लाए कह घोड़िया लाल गल रोमन वास्ते ते यही काफी है भाई अधरा दवेल मासूमा दी फुफी अम्मा अज मुद्दत दे बाद मैं कुन लेंद रही है मैं तेरी झोली समणा चाहनी हां अली दीदी झोली वदाओ के आ दी मासूम मैं तो सिख दी वदियां मेरी झोली है जिस्म से चंद लम्हे भाई तेरा बस चंद लम्हे मासूमा फुफी दी झोली है सुती वत अखां बांधन हाथ वदाओ के रोंदी है वैण करेंदी है मेरी आलिया सैन पूछे नहीं दसेंदी अल्लाह गवाह है सजाद रोवण दी आवाज जिंदा हम दरवाजे ते सुनिए पियू ते पुत्र उठ के आए न देखिया ते फूफी अम्मा रात दे वेले मेरी भेण रोंदी क्यों है सजाद दे पास देखिया दी सजाद अस सारियां पूछदियां है रोंदी है दसेंदी कुछ नहीं है
अल्लाह गवाह है जदन ए गल कीती है मेरी ज़ैन सजा दी आवाज आंदी है फूफी अम्मा मेरी भेण मैं कुड़े मैं पुछदा मिंबर गवाह है सजा दी रात वधी है मासूमा दे मुंह ते मुंह रखिया तेरे मासूमा रोंदी क्यों है दसेंदी क्यों कुछ नहीं मासूमा दी अखां तो बंद रहन रस्सी आले हाथ चाओ के फिराओ दे गल च पाइन रो रो के पिया दे अज नींद रदे विच मैं ख्वाब दिखाए ते मैं को दस आवे ताबीर ओ मैं दे हाथ चुमे लता है कई बारी रात रो वन वाला छुड़ा दा पिया मिंबर भाई मैं नौ करा मैं नौ करा मैं नौ करा ओ मैं दे हाथ चुमे लता है कई बारी रात रो वन वाला जिमें मर गई है हमशीर ओ बता पुछदा है पियू दे कातला तू के थी दे न दफा एवं जनाब के सामने सारे मेहमान जाकिर मुल्क बहुत बड़ा